अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सब कैसे हैं? ठीक है, मैं ना शहजाद। आज आपको मैं दिखाऊंगा कि रिवर्स फॉरवर्ड कैसे बनाते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको मेरा नोटिफिकेशन मिल जाए जब मैं नई वीडियो आपको अपलोड करूँगा। ठीक है, चलिए अब स्टार्ट करते हैं। पहले आपको मैं दिखाऊँगा कि पावर वायरिंग कैसे करनी है। ठीक है, दैट वी स्टार्ट। आपको पता है हमेशा मैं एक सेफ्टी का एक लगाता हूँ, MCB। रेड येलो ब्लू, 50 एम्प्स। इसके बाद एक मैंने कॉन्टैक्टर यहाँ पर लगाया। इसको मैंने दिया नाम आर का, आर मतलब रिवर्स। एक मैंने कॉन्टैक्टर लगा दिया यहाँ पे। उसको मैंने कह दिया फॉरवर्ड। फिर यहाँ से मैंने फेस ऐसे दे दिया। ठीक है, फिर इधर मैंने लगा दी अपना ओवरलोड। ये मैंने स्ट्रिप लगा दी यहाँ पे, UVW। ठीक है, तो यहाँ से हम फेस चेंज करेंगे। ऐसे हम ठीक है, जब हमारा रिवर्स का चलेगा हम कंडक्टर, तो हमारा से सीधा फेस जाएगा रेड येलो ब्लू। जब हमारा ये चलेगा तो यहाँ से हमारी पोलैरिटी चेंज कर देगा कि ये फिर क्या होगा। फिर इसको जैसे यहाँ से इसको ब्लू मिल रहा था फेस, यहाँ से फिर क्या होगा, इसको यहाँ से रेड मिलेगा, तो ये पोलैरिटी चेंज हो जाएगी। ठीक है, तो ये होगी पावर वायरिंग। ठीक है, अभी आपको मैं दिखाता हूँ कि कंट्रोल वायरिंग कैसे करनी है इसकी। ये मेरा आ गया कंट्रोल, इसका फ्यूज़ आ गया, ओवरलोड के NC में गया। ओवरलोड से फिर हमारा पुश बटन का स्टॉप, ये हो गया हमारा फॉरवर्ड, ये हो गया हमारा रिवर्स पुश। ठीक है, ये स्टॉप, फॉरवर्ड, रिवर्स। ठीक है, तो ये मेरा हो गया F मतलब फॉरवर्ड की एक्चुअली होगी, ये होगी मेरी रिवर्स की एक्चुअली होगी। ठीक है, ये मेरा कंडक्टर हो गया रिवर्स का, ये हो गया मेरा फॉरवर्ड का। ठीक है, तो जब भी हम इसको फॉरवर्ड को दबाएंगे, ठीक है, तो हमारा करंट क्या होगा, इसे क्लोज में से करंट जाएगा, हमारा ये ऑन होगा। यहाँ से इधर लूप करेंगे। ठीक है, तो ये हो गया। जैसे जब पुश लगाएंगे ये हमारा कनेक्टर चलेगा,
छोड़ेंगे बंद हो जाएगा, ये लगाएंगे चलेगा बंद हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया हमारा रिवर्स फॉरवर्ड विद होल्ड पुश बटन, चलेगा छोड़ेंगे बंद हो जाएगा। ठीक है, ये मेरा नॉर्मल हो गया। तो अगर आपने इसको होल्ड करवाना हो तो हम होल्ड कैसे कराएंगे, तो वही सिंपल फॉरवर्ड रिवर्स रिवर्स फॉरवर्ड, एक जल्दी आ गई। फॉरवर्ड का नाम लिया ओपन, रिवर्स का नाम लिया ओपन। ठीक है, तो होल्डिंग वाली बार इधर आ गई ऐसे। ठीक है, तो ये हो गया मेरा फॉरवर्ड रिवर्स। तो क्या होगा फिर, यहाँ से हमारा फ्रंट। ठीक है, इसको पुश किया, वो काउंट इसी यहाँ से इसको होल्ड कर लिया। ठीक है, फिर रिवर्स का मैंने दबाया, ठीक है, तो रिवर्स का दबाया, इसको लगाया तो ये कनेक्टर यहाँ से होल्ड हुआ, तो ये ऑन हो गया। जब इसको दबाएंगे, ये फॉरवर्ड कनेक्टर को दबाएंगे, क्या होगा कि ये कट जाएगा। ठीक है, इसका होल्डिंग कट जाएगा। ये हमारा हो गया होल्डिंग के लिए, अगर होल्ड करना हो। ठीक है, और आपको मेरी बात समझ लगी होगी। अगर आपको किसी चीज़ की बात समझ लगती, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, आप मेरे कमेंट्स में कमेंट्स कर सकते हैं, ताकि मैं आपको रिप्लाई कर दूँ। ओके, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।